नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर पूनम बंदीवाल आज आपको उज्जयी प्राणायाम के बारे में बताऊंगी कि आप किस तरीके से घर बैठे उज्जयी प्राणायाम को कर सकते हैं। उज्जयी प्राणायाम बहुत ही उपयोगी प्राणायाम है। किसी भी प्रकार का थायराइड हो, भले हाइपो हो भले हाइपर हो, किसी भी प्रकार का थायराइड हो, वो क्योर हो जाता है उज्जयी प्राणायाम से। आवाज मधुर बनती है, बच्चों का हकलाना तुतलाना बंद हो जाता है, जो रात को खर्राटे आने की जो समस्या होती है वो भी सॉल्व हो जाती है। जिन लोगों को भाषण प्रतियोगिता में हिस्सा लेने का शौक होता है उनकी भी आवाज बहुत ही अच्छी हो जाती है। अब हम किस प्रकार से करते हैं उज्जयी प्राणायाम, ये मैं आपको बताती हूँ। जीभ को तालू के सटाएंगे, लंबी हिचकी या खर्राटे की आवाज के साथ श्वासों को अंदर की तरफ लेंगे। अंदर की तरफ लेके हमें श्वासों को रोक देना है आंतरिक कुंभक के साथ। फिर हम लगाएंगे जलंधर बंद। जलंधर बंद में जो हमारी ठुड्डी है वो कर्णकूप के लगाएंगे, यथासंभव यथाशक्ति रुकेंगे और जब श्वास छोड़ने की तलब होती है तो चेहरे को सामने की ओर करेंगे। दाएं हाथ के अंगूठे से दाएं नॉस्ट्रिल को बंद करेंगे और बाएं से श्वास छोड़ देंगे। ये प्राणायाम हमेशा विषम संख्या में होता है, 3, 5, 7, 9 इस तरीके से। अभी हम इस प्राणायाम को 3 बार करेंगे। शुरू करते हैं। जीभ को तालू के सटाएंगे, लंबे हिचकी या खर्राटे की आवाज के साथ श्वासों को अंदर की तरफ लेना है। ये एक चरण पूरा हुआ है। इसी तरीके से हमें 3 बार करना है। शुरू करते हैं। ओम विश्राम। जिन साधकों से लंबी हिचकियां खर्राटे की आवाज नहीं आती है वो धीरे धीरे इस प्रकार कर सकते हैं। स्टार्टिंग में जब हम धीरे धीरे इस तरीके से करेंगे तो धीरे धीरे प्रैक्टिस हो जाएगी और हम प्रॉपरली उज्जयी प्राणायाम करने लग जाएंगे। थैंक यू।